गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन, टुडे वी आर गोइंग टू डू एप्टीट्यूड टेस्ट पेपर. सी वी हैव कंप्लीटेड अवर PA2 सिलेबस. नाउ वी आर गोइंग टू सॉल्व दिस एप्टीट्यूड टेस्ट पेपर. नाउ सी फर्स्ट वन इज टिक राइट द करेक्ट ऑप्शन. नाउ यू हैव टू टिक राइट द करेक्ट ऑप्शन. जो ऑप्शन दिया है उसमें सही आंसर को टिक करना है. नाउ सी सीजर से क्लोथ कट करते हैं. रेजर से क्या कट करते हैं? वेजिटेबल, फ्रूट, नेल्स या हेयर. सो वी कट हेयर बाय रेजर. सो दिस इज द करेक्ट आंसर. नेक्स्ट वन, 100:105, 500:505, देन 700:705. इन ईच नंबर 5 नंबर इज एडेड. 100 तो 105, 500 देन 505. Now here it is 700. So 705 is the correct answer. Now here see, this all first one in first box, this up part of left hand is, then up part of right hand, down part of right, then down part of left. Now from again where it is start? From up part of left. So this is the correct answer. Now next is say, in first triangle, then up dot is here, then at the point dot, then this side right side, then right side down. So which will come now again? Say this triangle, this side came, so it will come this side. So answer B is the correct. Now here see in this figure, you have to fill up which figure will come. Now see children, here we will draw this line, then again we will draw this line. So this is the correct answer, this one. Then uske baad hai, which of the following words can be made from the letters of word picture? इसमें से कौन सा वर्ड बनेगा PICTURE में से? तो TY नहीं आएगा, वाई इसमें है ही नहीं. देन ROP तो ओ नहीं है. देन CARE तो सी तो ए नहीं है. सो RICE सब है. R है, I है, C है और E है. सो दिस वन इज द करेक्ट. देन नेक्स्ट, क्रॉस आउट द ऑड वन. जो ऑड वन में उसको निकालना है. अब देखो बच्चों, 999 है, फिर XYZ, देन 888 है, UVW, 777 है तो RST, 666 तो MON है. MON आएगा, MNO आएगा. सो दिस इज ऑड वन. सो वी हैव टू टेक आउट दिस. दिस इज द ऑड वन. नाउ यूर सी, ट्राइंगल में एरो दिया है, फिर सर्कल में एरो दिया है, फिर दोनों साइड में एरो है और फिर वापस सर्कल में एरो है. तो इसमें कौन सा ऑड वन है? ये दोनों सेम है, ये दोनों सेम है, तो दिस वन इज ऑड. नाउ वी आर राइट द ग्रेटेस्ट एंड स्मॉलेस्ट 3-digit नंबर्स यूजिंग द डिजिट 259. 259 से छोटा और बड़ा दोनों नंबर बनाना है. तो सबसे बड़ा नंबर है 9, वील राइट ईयर 9, देन है 5, वी राइट ईयर 5, देन है 2, वी राइट ईयर 2. स्मॉलेस्ट नंबर है तो वी विल राइट 2, 5 एंड 9. ना उसके बाद है बच्चों लास्ट वन, सी मल्टीप्लीकेशन है. तो 50 को 7 से मल्टीप्लाई करो. 7 जीरो जा 0, 7 फाइव जा 35, सो 350. डायरेक्ट आपको करना है तो 7 5 35 और ये 0 ऐड कर देना है. और मल्टीप्लिकेशन करके करना है तो भी कर सकते हैं. यहाँ 90 × 4, 4 0 0, 4 9 36, 4 9 36 और ये 0 यहाँ पे ऐड कर दो. फिर यहाँ पे 205 × 10, तो 0 5 0 0 0, देन 1 5 5 1 0 0
and 1, 2, 2. So answer will be 1, 0, 5, 0, 2. So this is the answer. Like this, you have to multiply 205, 1, 205, then put this 0 here. Then also it is correct. Now page number 2, aptitude test paper 2. Tick the correct option. Question 1 to 7. 1 to 7 mein correct option tick karna hai. See first one, L, L, M. X, X, L ke baad M aata hai, X ke baad Y aata hai. To, S ke pehle kaun sa aayega? R, R, S. So, R, R, S is the correct answer. Uske baad hai, 250:20. Then, 476:4620 kaise bachcho? 2, first number aur last number likha hai. Yahan pe first number aur last number, to 46. To, yahan pe first aur last number kaun sa aayega? 27. So, this is the correct answer. Then next is triangle, then is to square. तो यहाँ पे this है, तो is to this नहीं आएगा, ये नहीं आएगा, ये नहीं आएगा, ये आएगा. तो B is the correct answer. Now here triangle say this side is plain dot, this side is black dot, again plain dot, again black dot. यहाँ से ऊपर जाएगा और ये यहाँ से यहाँ आएगा. ये यहाँ से ऊपर गया तो इधर आया, ये यहाँ से राइट साइड पे गया, लेफ्ट में राइट से लेफ्ट साइड में. तो कौन सा आएगा वापस? तो ये वाला आएगा, दिस विल अगेन कम. देन नेक्स्ट इज सी द फिगर विच बिलोंग्स टू द फिगर मैट्रिक्स. नाउ दिस फिगर आर गिवन हियर. From this, which figure will it match? See this figure, it here it is not. This figure also no. This figure also no. This figure is here. So this is the correct answer D. Then next, the figure which is embedded in. Embedded means इसके अंदर कौन सा figure आता है वो बताना है. तो ये वाला figure नहीं है, ये वाला figure तो नहीं है, triangle भी नहीं है. तो कौन सा आएगा? ये वाला फिगर जो है वो यहाँ पे है, ये आएगा. एम्बेडेड फिगर मीन्स इनसाइड गिवन फिगर, सेम फिगर शुड बी इन दिस फिगर. देन नेक्स्ट इज द प्रोडक्ट 12 × 50 इज सेम एज 12 को 50 से मल्टीप्लाई करो. सी 12 × 5 = 60. सो 60. तो यहाँ पे कौन सा आएगा इसमें से? 3 × 2 = 3, 2 = 6. सॉरी ये 5 है, 12. हाँ 12 × 5 = 60. सो 2 × 0 = 2, 5 = 10. कैरी 1, 2 × 1 = 2, 60. सो हियर आल्सो 3 × 4, 3 × 4 = 12, 2 = 0. 600 × 10, then 6000 answer will be. So which is the correct answer? Say 600. Yeah, 12 × 50 is equal to 600. So 60 × 10 also 600 होता है. तो ये सेम है आंसर. देन नेक्स्ट है बच्चों, क्रॉस द ऑड वन आउट. सी वन स्लिपिंग लाइन, देन स्लिपिंग स्टैंडिंग, देन स्लिपिंग स्टैंडिंग अगेन स्लिपिंग. तो ये क्या है? स्लिपिंग स्टैंडिंग स्लिपिंग और डाउन आता है. डाउन नहीं आएगा बेटा, उसको अप जाना होता है, या अप जाना होता है. सो दिस इज इनकरेक्ट फिगर. देन यर सी ए टू बी, देन 2 × 4 बी, 4 × C, देन 2 × 3 = 6 सी, 6 × D, देन 2 × 4 = 8 डी, 80, देन 2 × 5 = 10 आना चाहिए यहाँ पे. तो यहाँ पे क्या है? 9 है. सो दिस इज द ऑड वन. हियर सी चिल्ड्रन, सम स्टूडेंट्स आर स्टैंडिंग इन अ रो
Abhishek is fourth from the end. How many students are standing behind him? अब स्टूडेंट्स रो में खड़े हैं, अभिषेक है वो एंड से फोर्थ नंबर है, तो उसके बिहाइंड कितने बच्चे हैं? तो एंड से फोर्थ नंबर मीन्स ये एंड है, 1 2 3 एंड फोर्थ नंबर, तो उसके बिहाइंड कितने बच्चे हैं? तो 1 2 एंड 3, सो आंसर इज 3। समझ में आ गया बच्चों? ये दो जो एक्सरसाइज हमने किया है, ये दोनों एक्सरसाइज मैंने आपको एक्सप्लेन किया है, जिसके सम्स करने पड़ते हैं उसके सम्स करके देखो, और जो सम्स बिना के होते हैं सम्स बिना के करो, और दोनों एप्टीट्यूड का पेज आपको अपनी एप्टीट्यूड की बुक में बच्चों सॉल्व करके रखना है। दीज आर द चैप्टर विच वी हैव ऑलरेडी डन, हमारा जो चैप्टर हो गया है उसका ये रिविजन है। तो दोनों मैंने आपको दोनों पेज एप्टीट्यूड टेस्ट 1 एंड टेस्ट 2 एक्सप्लेन किया है, पेज नंबर 46 एंड 47। सो बोथ पेज यू फिल अप इन योर एप्टीट्यूड बुक एंड कंप्लीट योर वर्क। सो थैंक यू चिल्ड्रेन।